वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो फाइनली गाइस आ चुका हूँ मैं एक और नया शॉट लेके। सो गाइस कैसे हो आप सब लोग। ये अपने जुनैद भाई को आ गई है नींद। हाय गाइस, जुनैद भाई फट से उठ गए व्लॉग का नाम सुन के। तो ये है अल्टो, ये है करण भाई हाय करे, ये कर दिए करण भाई ने हाय। अपन गए थे आटनेर गए थे कुछ काम से और अभी चल दिए घर के लिए। सो गाइस व्यू देखो कितनी प्यारी है, रूप देखो यानी व्यू देखो कितना प्यारा आ रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ। तेरे ही बारे में है अब हर जिक्र मेरा, हुआ है कैसा असर ये तेरा।